हाय एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय चैनल एंड वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। आज की वीडियो तमाम मदर्स के लिए ऐसी मैजिकल वीडियो होने वाली है कि इसके एक बार के इस्तेमाल से आपके बच्चों में खांसी, नज़ला, ज़ुकाम और ठंड के जितने भी असरात हैं वो तमाम इससे ख़त्म होने वाले हैं कि आप लोग हैरान रह जाएंगे कि किस तरह से इसको इस्तेमाल करने के बाद आपके बच्चों में वाज़िया फ़र्क नज़र आता है। पूरी सर्दियाँ जिन बच्चों के नाक बंद नहीं होते और उनकी छाती से खड़खड़ाहट की आवाज़ आती रहती है, उनके लिए ये मैजिकल रेमेडी है। बिना टाइम को ज़ाया किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इसके लिए जो सबसे पहली चीज़ हमें चाहिए वो है ये कहवा। ये बहुत ही सस्ता होता है, आप इजीली किसी भी हकीम या पंसारी की दुकान से इसे ले सकते हैं। इससे लेने का ये फ़ायदा है कि तमाम चीज़ें इसमें एक साथ ही हमें मिल जाती हैं। ये ऐसा मैजिकल कहवा है, इसमें वो तमाम चीज़ें मौजूद हैं जिससे हमारे बच्चों को बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। अच्छा, मैं आपको वीडियो के एंड पे बताऊंगी कि आप लोगों ने कितने माह के बच्चे के लिए कितनी क्वांटिटी का इस्तेमाल करना है, इसलिए वीडियो को एंड तक लाजमी देखना। सबसे पहले हम इसमें थोड़ी क्वांटिटी में तमाम चीज़ों को सेपरेट करेंगे। फर्स्ट पे ये मेरे पास है सौंफ और अजवाइन। हमने इसमें से थोड़ी सी सौंफ और अजवाइन को सेपरेट किया है। देन ये मेरे पास है मलट्ठी। इसके कोई इतने हैरत अंगेज़ फ़ायदे हैं कि इसको इस्तेमाल करने के बाद आप लोग हैरान रह जाएंगे कि जो बच्चे की सांस की नाली है वो अच्छे से साफ़ हो जाएगी और इसके साथ साथ बच्चे को ऑक्सीजन लेने में भी बहुत ज़्यादा आसानी होगी। नेक्स्ट हम इसमें 2 से 3 टुकड़े इसके ऐड करेंगे। नेक्स्ट हम इसमें एक छोटा सा टुकड़ा दालचीनी का ऐड करेंगे। इससे बच्चों को सांस लेने में बहुत ज़्यादा आसानी होगी और बच्चों का गला भी बहुत अच्छे से साफ़ होगा। मैंने यहाँ तमाम चीज़ों को थोड़ा थोड़ा लिया है। आपने इस चीज़ का ध्यान रखना है कि आपने इसकी क्वांटिटी अपने बच्चे के एज के मुताबिक लेनी है। अब हम इस मैजिकल कहवे को तैयार करेंगे। अच्छा, इसके लिए आपने सबसे पहले क्या करना है कि हमने इसमें 1.5 कप पानी का ऐड करना है और पानी को बॉयल आने का इंतज़ार करना है। जब अच्छे से पानी जो है वो बॉयल होना शुरू हो जाए तो हम फिर इसमें ये तमाम चीज़ें जो है वो ऐड करेंगे। मलट्ठी के टुकड़े को हाफ कट करने के बाद अच्छे से धो के हम इसमें शामिल करेंगे। इससे क्या होता है कि जितने भी वायरल इन्फेक्शन होते हैं वो इससे ख़त्म हो जाते हैं। सारी चीज़ों को ऐड करने के बाद हम 10 से 15 मिनट के लिए इसे हल्की आंच पे पकाएंगे। अच्छा, मैंने इसमें 1.5 कप पानी ऐड किया है। हमने इसको हल्की आंच पे इतना पकाना है कि जो इसका अर्क है वो अच्छे से जो है ना इस पानी में निकल जाए। इससे क्या होगा कि जब इसका अर्क अच्छे से निकल जाएगा तो थोड़ा सा देने के बाद ही हमारे बच्चों के लिए बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव होगा। आप देख सकते हैं कि इसका जो कलर है वो कितने अच्छे से चेंज हो रहा है। आपने इसको तब तक पकाना है जब तक इसका कलर वाइट से येलो रेडिश में ना चेंज हो जाए। पकने के बाद अब हम स्ट्रेनर लेंगे और स्ट्रेनर की हेल्प से इसको अच्छे से इसमें स्ट्रेन कर लेंगे। अच्छा, मैंने इसको इधर इतना पकाया कि ये 1.5 कप से जो है ना वो हाफ कप रह गया है। आपने भी इसको इतना ही ज़्यादा इसका अर्क जो है ना वो अच्छे से निकालना है। अच्छा, इसका जायका यहाँ पे कुछ इस तरह का होता है कि जो बच्चे हैं ना वो नहीं पीते, ज़िद करते हैं या तंग करते हैं, तो आपने इसमें कोई भी शक्कर या कोई भी चीनी वगैरह ऐड नहीं करनी। क्या होता है कि जो माएँ हैं वो बच्चों के दूध में या किसी भी चीज़ में उनको चीनी या शक्कर वगैरह ऐड करके देती हैं, तो ये बच्चों के लिए बिल्कुल भी अच्छी चीज़ें नहीं है, इसलिए आप लोगों ने इस चीज़ से अवॉइड करना है। इसके टेस्ट को चेंज करने के लिए आप इसमें शहद ऐड कर सकते हैं। शहद वैसे भी बच्चों के लिए अच्छा होता है, लेकिन अगर आपका बच्चा 1 साल से छोटा है तो आप कोशिश करें कि बच्चों को शहद ना दें। अच्छा, आपने यहाँ एक चीज़ का ध्यान रखना है कि आपने शहद को पहले ऐड नहीं करना। कहवा रेडी होने के बाद थोड़ा सा ठंडा हो जाए तो तब हम इसमें शहद ऐड करेंगे। कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जिनको गर्म चीज़ में ऐड करने से उनकी अफादियत कम या ख़त्म हो जाती है, इसलिए आपने इस चीज़ का ध्यान रखना है। हनी ऐड करने के बाद इसका टेस्ट इतना अच्छा हो जाता है कि हमारे बच्चे जो है ना ईजीली इसको पी लेते हैं। अच्छा, अब हम ये बात करते हैं कि आपने कितने साल के बच्चे को जो है ना इसको किस तरीके से देना है। अगर आपका बच्चा 6 महीने से छोटा है तो आप कोशिश करें कि उसको ½ टेबल स्पून से स्टार्ट करवाएं। 6 महीने से बड़े बच्चों को हम 1 to 2 टेबल स्पून ईजीली हम उनको दे सकते हैं और इसी तरह आप अपने बच्चे के एज के अकॉर्डिंग जो है ना इसकी क्वांटिटी को बढ़ा सकते हैं। आप अपने बच्चे को किसी भी ड्रॉपर या फीडर में डाल के इजीली इसको जो है ना पिला सकते हैं। अगर आपके बच्चे को बहुत ज़्यादा इन्फेक्शन है तो आप कोशिश करें कि आप अपने बच्चे को रोज़ रात को ये ज़रूर दें। इसके अलावा भी आप अपने बच्चे को 3 से 4 दिन के बाद इसे बनाकर ज़रूर पिलाएं। इससे क्या होगा कि जिस इन्फेक्शन ने आपके बच्चे पे इफेक्ट करना है ये पहले ही उसे ख़त्म कर देगा। आई होप सो आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक कर दें। थैंक यू फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।